हम यहाँ पे ये सब बातों का निवेद करते हुए थे लोग यहाँ से कलेक्टर आप जाएंगे और हमारा निवेदन देंगे पिछले कुछ दिनों पहले भी पाँच लोग जाने वाले हैं पिछले कुछ दिनों पहले भी हमने कलेक्टर साहब को जैसी साहब को निवेदन दिया था हमने कुछ समय को टाइम दिया था इस समय में कभी हमारी मांगे पूरी नहीं होती है अस्सलाम वालेकुम हम ईमान वाले हैं हम अमन वाले हैं आज हमारा जो एहतजाज है हमारा जो है, हमारे अल्लाह के घर के लिए है तो हम संचित की से ले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ जो ये प्रोटेस्ट यहाँ पर रखा है देखो भाइयों हमी बनवा उनमें और हमने क्या फ़र्क अगर रास्ते पर आकर अगर हम किसी को तकलीफ देते हैं ये हमारा मतलब जाता है क्या हमारा बयान सिखाता है क्या हमारा अल्लाह बोलता है क्या हमारे नबी बोलते हैं क्या देखिए लोगों लोगों ने लोगों ने वो वारदात अंजाम दी हमारे अल्लाह के घर की बेउुर्बत्ती की हमारे कुरान शरीफ की बे की वो लोगों ने जिस तरीके से किया तकलीफ दी हम ये कर सकते हैं क्या हम किसी मजहब को तकलीफ दे सकते हैं क्या या हम किसी रोड वाले सबको को तकलीफ दे सकते हैं क्या तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जो आप लोग यहाँ पर आए अभी और काफी तादाद में लोग आने वाले हैं। हमारा प्रोटेस्ट यहीं पर है और यहीं पर खत्म होने वाला है हम कलेक्टर ऑफिस में सिर्फ पांच जनों को भेज के मेमोरेंडम देने वाले हैं इसके पहले दो दिन पहले हमें दे भी चुके हैं हमारी जो भावनाएं हैं वो शासन तक तो हम पहुंचा चुके हैं आपण चुका करावा असं या सत्तेला अपेक्षित आहे आणि मग त्या चुका होऊन द्यायच्या नाहीये आज शेतकऱ्यांच्या वतीने या निदर्शनाला पाठिंबा देताना आणि त्या घटनेचा निषेध करताना भाऊ एक गोष्ट सांगायचे आम्ही गल्ली पासून दिल्ली तुमच्या सोबत आहोत एक शेतकरी म्हणून एक विद्यार्थी म्हणून आणि भी तुम्हारा है लश्कर भी तुम्हारा है सरदार भी तुम्हारा है तुम झूठ को सच लिखो अखबार भी तुम्हारा है उन मजरूम अब ज्यादा दिन नहीं रहने वाला ये जून का दौर अब ज्यादा दिन नहीं रहने वाला इन इनों का कर भी जरूर आएगा आज हम इसलिए जमा हुए हैं कि कोला धूल ले गया हमारी मस्जिद को और हम हमारे मुस्लिम घरों को तोड़ा गया है उसके विषेक के लिए जो हमारे दीपक केदार साहब के जिला सदर है नितिन सोनोले साहब ये दो मिनट में अपनी यहां पर बात रखें। या अधिकारी ¡Gracias! या ठिकाणी आपण कुठलाही उत्साहात कुठलीही घटना होणार नाही शांततेच्या मार्गाने आपला निषेध आपण हो, जो निषेध करत आहोत तो शांततेच्या मार्गाने सरकार दरबारापर्यंत कसा पोहोचेल यासाठी आपण प्रयत्न केला पाहिजे आणि यानंतरही जेव्हा जेव्हा अशा घटना घडील किंवा यात सुद्धा आपल्या मुस्लिम बांधवांना जर न्याय मिळाला नाही तर त्या ठिकाणी परत अशाच प्रकारचे शांततेच्या लोकशाही मार्गाने आपण त्या ठिकाणी आंदोलनासाठी रस्त्यावर उतरून अशा प्रकारची काल गाझीपूर या ठिकाणी झालेला धनसेचा मी सर्वप्रथम निषेध करतो महाराष्ट्रामध्ये आणि केंद्रामध्ये आंबेडकर यांच्या विचारांनी नाही यामध्ये काहीतरी विस्तृत निर्माण करायचं ही गोष्ट मित्रांनो आपण समजून घेतली पाहिजे मागच्या लोकसभेमध्ये आपण पाहिलं की मराठा आणि मुंबईत एकत्र झाला आणि काय विक्रान घडवला हे त्यांनी जवळून पाहिलेलं आहे याची पुनरावृत्ती विधानसभेला होण्याची संधी दिसत असताना सरकार अशा प्रकारच्या घटना जाणीवपूर्वक धरून आणतात लेकिन मुझे बताइए किस दस्तूर के साथ वो खरीदा मस्जिद पर चला किस दस्तूर के साथ मस्जिद को तोड़ने का वीडियो किया गया किस दस्तूर के साथ इस बात को